एवरीवन्स वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ डिम्पल। आज मैं अपना ड्रीम सेटअप बनाने वाली हूँ जिसमें बहुत सारे DIY है। तो विदाउट एनी डिले लेट्स बिगिन द वीडियो। आज की वीडियो में फर्स्ट DIY होने वाला है हमारा एक पेन स्टैंड, जिसको मैंने मरून जैसे कलर से मैंने पेंट किया है, जिसमें अंदर मैंने पता नहीं कौन से कलर मिक्स करके बनाया। अभी मैं इसके लिए लेस बना रही हूँ। इसका डिटेल वीडियो भी अभी मैं अपलोड करने वाली हूँ। मैंने जर्नल सप्लाई वाली वीडियो में बताया था, बट मुझे इसके लिए टाइम नहीं मिला क्योंकि मैं इस वीडियो की प्रिपरेशन कर रही थी। सो सॉरी फॉर दैट, लेकिन थोड़े दिनों में उसकी भी वीडियो आ जाएगी। ऐसी हमें 2 बनानी है और एक वाइट कलर की स्ट्रिप बना के हमें अपने ऑर्गेनाइज़र पे स्टिक कर देनी है। सेकंड DIY होने वाला है हमारा ओल्ड ऑर्गेनाइज़र रिनोवेशन। तो अभी इसके लिए मैं अपने पुराने ऑर्गेनाइज़र को साफ़ कर रही हूँ, उसमें से सामान निकाल के हम लोग इसे पेंट करने वाले हैं। देख सकते हैं कितनी क्यूटली मैंने इसे पेंट किया, लेकिन जो आपको ड्राइंग दिख रही है वो बिल्कुल भी नहीं दिख रही है अभी मेरे सेटअप में, जिससे मेरी पूरी मेहनत बर्बाद हो गई। अभी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारे इस तरीके से मैंने इसमें भी सारी चीज़ें रख दी है। एंड अभी मैं थर्ड DIY होने वाला है हमारा बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा ड्रॉअर ऑर्गेनाइज़र। और पता नहीं कैसे हमारी सारी थीम इसमें लोटस वाली हो चुकी है, मतलब सारे DIY मेरे लोटस वाली थीम के बने हैं। पता नहीं कैसे, लेकिन मैंने फर्स्ट पेन स्टैंड में मैंने लोटस बना दिया, सेकंड इसमें भी मैंने लोटस बना दिया, एंड सारे DIY लोटस वाले बन गए। ड्रॉअर ऑर्गेनाइज़र हमारा रेडी हो चुका है। मैंने मेजरमेंट दिखाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन शायद तक आपको दिखी नहीं होगी, तो आप स्टॉप करके भी देख सकते हैं। इसे अभी मैं कर रही हूँ ऑर्गेनाइज़, और बहुत ही ज़्यादा प्यारा ऑर्गेनाइज़र बनाया है। इसे मैंने बहुत ज़्यादा क्यूटली बनाया है, और इस पर मैंने कोई ज़्यादा वॉलपेपर या कलर पेपर नहीं लगाया। सिर्फ मैंने एक लाइनिंग वाले पेपर पे एक एक स्ट्रिप छोड़ के मैंने पिंक कलर कर दिया। अभी हमारा न्यू जो ट्राइपॉड है उसके मैं अभी अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। मेरे आवाज़ को क्या हो गया? तो अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया है मेरा ये जो है ट्राइपॉड। अभी मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देने वाली हूँ। शायद तक मिलेगी, नहीं तो नहीं भी मिल सकती आपको, आई डोंट नो, क्योंकि मैंने पहले भी कभी मैंने ट्राई नहीं किया है। तो मैं ट्राई करूँगी इस बार व्यू प्रोडक्ट ऐप मतलब ऐड करने का। एंड मेरा ये न्यू ट्राइपॉड इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल और इतना ज़्यादा यूज़फुल है, बहुत ही ज़्यादा मस्त है ये। इससे आप हर एंगल में आप इसमें शूट कर सकते हैं वीडियोस को। और इसके लिए ग्रिप भी बहुत ज़्यादा अच्छी है इसकी। आप किसी भी टेबल पे इसे लगा के यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा प्यारा है ये, एंड इसका माउंट भी बहुत ज़्यादा यूनिक है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा, इधर मैं आपको बता रही हूँ, थोड़ा सा स्लो हो गया ये वीडियो, और स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा ये फास्ट हो गया था। पता नहीं क्यों, मैं इसे स्लो करने की कोशिश कर रही थी, ये ज़्यादा स्लो हो रहा है, और उसे मतलब इसे फास्ट करने की कोशिश कर रहे थे, वो ज़्यादा फास्ट हो रहा है। अभी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बड़ा सा इसका मतलब फ्लेक्सिबल वायर जैसा है, मतलब आप इसे कोई भी एंगल में आप फोल्ड कर सकते हैं। 360 डिग्री वाला है ये। एंड इधर मेरा थोड़ा सा वीडियो अलग आ गया, मतलब अजीब सा दिख रहा है। एंड इधर आप देख सकते हैं मैं इसमें माउंट अटैच कर रही हूँ, और मैं भूल गई कि मुझे ये जो राउंड आप देख रहे हो रिंग, वो मुझे पहले इसमें डालनी थी। अभी मैं माउंट अटैच कर रही हूँ, और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है ये प्रोडक्ट। इसमें ठीक से मैंने मतलब देखा नहीं, अच्छे से हुआ नहीं था, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा मस्त और यूज़फुल प्रोडक्ट है, और बहुत ही ज़्यादा बजटफुल है, बजट फ्रेंडली है ये। इसमें आपको अच्छे से लगा हुआ नहीं दिख रहा है क्योंकि इसमें मैंने अच्छे से किया नहीं था, जल्दी जल्दी में मैंने इसे अनबॉक्स तो नहीं किया। जल्दी जल्दी तो नहीं बोल सकते, लेकिन इसमें हमारा फ़ोन अच्छे से अटैच नहीं हुआ उस टाइम। लेकिन अभी आप लास्ट में देखना, फुल हमारा जो बन जाएगा जब पूरा, तब आपको दिखेगा कितना ज़्यादा प्यारा इसमें आपको ये दिखने वाला है मेरा ट्राइपॉड, जो कि मेरे लाइफ का फर्स्ट ट्राइपॉड है। अभी फोर्थ DIY होने वाला है हमारा सॉफ्ट बॉक्स लाइट। हमें ले लेना है बहुत पुराना लेकिन वर्किंग एक लैम्प, जिसको हम लोग बटर पेपर से कवर कर देंगे। उसका जो खुला हुआ मुंह है उसे हम लोग बटर पेपर से कवर करेंगे, और ये बहुत ही ज़्यादा इजीली हो जाता है। और वैसे भी आपका जो लैम्प है वो प्लास्टिक का होने वाला है, तो अगर आप इस पर बटर पेपर चिपका भी दोगे तो आपको अगर उसका बटर पेपर निकालना है तो आप इसे धीरे धीरे उसे रिमूव भी कर सकते हैं। अभी मैंने आपके सामने अभी मैं इस पर लगा रही हूँ बटर पेपर। आप अपने लैम्प के मुंह के शेप का आपको इसमें बटर पेपर लगाना है। अगर आपको सॉफ्ट बॉक्स लाइट बनानी है तो उसके लिए आप कार्डबोर्ड से भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है वो।
तो देख सकते हैं, अगर आपके पास लैंप है तो आप प्लीज़ इसे बनाओ। मेरे पास ये लैंप 6-7 महीने से ऐसे ही पड़ा है, किसी ने इसे यूज़ नहीं किया था, तो अभी मैं इसे यूज़ कर रही हूँ फॉर माई सॉफ्ट बॉक्स लाइट। मैं बोल बोल के थक गई लेकिन मैं भी मतलब इतने टाइम से बोल ही रही हूँ, तो थोड़ा सा मतलब मेरा मुंह दुखने लग गया है, बट स्टिल आई एम बोल रही हूँ मैं। मतलब अभी मेरा सॉफ्ट बॉक्स लाइट भी इधर ऑलमोस्ट बन गया। अभी मैं इसको आपको टेस्ट करके बताने वाली हूँ। देख सकते हैं इसको मैंने कैसे रखा था। अभी मैं इसे ओपन करूँगी एंड अभी मैं इसे लगाऊँगी। देख सकते हैं इसका कनेक्शन मैंने कर दिया है। अभी आप देखो क्या मज़ेदार सॉफ्ट बॉक्स लाइट बनी है मेरी, बहुत ही ज़्यादा क्यूट है। अभी हमारा DIY नंबर 5 होने वाला है, ओल्ड ऑर्गेनाइज़र रिनोवेशन अगेन। ये ऑर्गेनाइज़र आपको दिख ही रहे होंगे मेरे शॉर्ट वीडियोस में, बहुत सारे शॉर्ट वीडियोस में मेरे ऐसे ऑर्गेनाइज़र दिखते हैं। जो 2 ही ऑर्गेनाइज़र्स थे, 3 ऑर्गेनाइज़र, मैंने 2 ऑर्गेनाइज़र और बनाए, 2 ऑलरेडी थे। अभी मैं इसमें से सारा सामान निकाल के साफ़ करूँगी इसे, एंड उसके बाद हम लोग इस पर लोटस की ड्राइंग करने वाले हैं, जो हमारे पुराने वाले ऑर्गेनाइज़र के साथ मैच होगी। देख सकते हैं अभी मैं इसे लोटस वाली थीम से करने वाली हूँ पेंट, और ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा पेंट हुआ है। मुझे सारे ऑर्गेनाइज़र में इसकी ड्राइंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। देख सकते हैं अभी मैंने इसमें थोड़ी सी हाइलाइट्स की है लाइट पिंक कलर से, और अभी मैं इसमें सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। आपको दिख रहा होगा मैंने पैलेट कितना ज़्यादा गंदा कर दिया, और मैं इसे साफ़ भी नहीं करती क्योंकि इसमें बहुत सारा पेंट ऐसे ही पड़ा रहता है, तो मैं इसे साफ़ भी अच्छे से मतलब करती ही नहीं हूँ, क्योंकि अच्छे से इसमें पेंट होता ही है तो कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मुझे लगेगा तो मैं इसे साफ़ कर दूँगी। एंड अभी इसमें सारे डायरीज़ और सारे जो भी मेरे प्रोडक्ट्स हैं वो मैं इसमें रख दी हूँ। देख सकते हैं मेरी डायरी आ चुकी है। मेरे पास ऑलमोस्ट 3 डायरीज़ है, उसमें से 2 मेरी रेडीमेड है और एक जो मैंने खुद से DIY की है, जिसकी वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, जो कि है जर्नल सप्लाइज़ वाली वीडियो। अगर आपने नहीं देखी है तो जल्दी जाके देखो, बट पहले इस वीडियो को पूरा देख लो। इसमें मैंने अपने पुराने वीडियोस के DIY भी मैंने रखे हैं। देख सकते हैं अभी मैं इसमें सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश कर रही हूँ। देखो ऑर्गेनाइज़र में ऑर्गेनाइज़ कितना ज़्यादा यूनिक हो गया। अभी मैं इसे रख रही हूँ अच्छे से, एंड ये DIY मेरा बहुत ही ज़्यादा प्यारा बना है। देख सकते हैं हर साइज़ के लोटस है। अभी हमारा न्यू सेटअप बहुत ही ज़्यादा क्यूट बना है। ये मेरा फोल्डेबल स्टडी टेबल, उसके ऊपर मैं रख दूँगी एक कपड़ा तो नहीं लेकिन एक रुमाल है ये, लेकिन मैं इसे ही यूज़ करती हूँ। अभी हम इस पे रख देंगे हमारा नया ऑर्गेनाइज़र लोटस वाला, और सारी चीज़ें मेरी लोटस वाली बनी है। लोटस वाली थीम हमारी इसमें स्टेबल रही है। अभी मैं इसमें सेकंड ऑर्गेनाइज़र हमारा ड्रॉअर वाला है, जिसको अभी मैं दिखा दूँगी। थर्ड भी हमारा लोटस वाला ऑर्गेनाइज़र है। हमारे टोटल 4 ऑर्गेनाइज़र्स है, और 4 चारों के चारों लोटस थीम के हैं। बस अभी मुझे कपड़ा भी थोड़ा सा पिंकिश कलर का चाहिए, लेकिन वो मैं नहीं रखूँगी क्योंकि हर चीज़ पिंक कलर की अच्छी नहीं दिखेगी। देख सकते हैं तीनों की तीनों लोटस है, और 4th भी लोटस ही हो गया हमारा। अभी मैं इसमें अपने पेन्स को रखने वाली हूँ, हमारे ब्रश पेन्स, और सेकंड में पेंसिल कलर्स। देख सकते हैं कितने ज़्यादा प्यारे तरीके से रह चुके हैं अभी इसमें। अभी मैं अपने इन दोनों पेन स्टैंड्स को भी रख दूँगी अपने टेबल पे, और थोड़ी सी गैप हम लोग छोड़ के इसमें मैं इसके साइड में रखूँगी मैं एक पंचिंग मशीन। लेकिन उससे पहले हमारा लोगो टिम्पल्स आर्ट का जो मैंने अभी बनाया है रिसेंटली, लेकिन उसकी वीडियो में शूट करना भूल गई, सो सॉरी। और इस वीडियो पे मैं बहुत ही ज़्यादा दिनों से काम कर रही हूँ, और ये आपको दिख भी गया होगा मेरी पुरानी वीडियोस में डिम्पल्स आर्ट करके। तो सब्सक्राइब कर दो और इसी बात पे लाइक भी कर दो। न्यू ट्राइपॉड सेटिंग मैं भी कर रही हूँ, और थोड़े बहुत शॉर्ट्स इस वीडियो के भी मैंने इसी ट्राइपॉड से शूट किए हैं। देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्यारा, और ये सांप जैसा हमारा है ट्राइपॉड। हमारा पूरा सेटअप इज़ रेडी। अब सिनेमेटिक शॉट्स के लिए रेडी हो आप सब, देख लो। अभी हमारे पेन स्टैंड्स, पंचिंग मशीन साइड में आ चुकी है,
बड़ा वाला हमारा जो है पेन स्टैंड मीन्स ऑर्गेनाइज़र, इसमें सारी चीज़ें आ चुकी हैं। थर्ड हमारा आएगा एक लोटस वाला ऑर्गेनाइज़र और हमारा बड़ा वाला ऑर्गेनाइज़र देख सकते हो, और हमारा डिम्पल्स आर्ट वाला लोगो, सब्सक्राइब, और हमारा ये ट्राइपॉड। तो देखो कितना ज़्यादा प्यारा हमारा सेटअप है। पूरा सेटअप आपको दिखा दिया है मैंने। लाइक शेयर सब्सक्राइब, थैंक्स फॉर वॉचिंग।